आज हम बर्ड्स का नाम सीखेंगे इंग्लिश टू हिंदी में। आओ बच्चों अब शुरू करते हैं। ये क्या है बच्चों? ये है बैट। इसे इंग्लिश में बैट बोलते हैं। और इसे हिंदी में क्या बोलते हैं बच्चों? इसे हिंदी में चमगादड़ बोलते हैं, चमगादड़। और ये क्या है बच्चों? ये है किंगफिशर। इसे इंग्लिश में किंगफिशर बोलते हैं। और इसे हिंदी में क्या बोलते हैं बच्चों? इसे हिंदी में राम चिड़ैया बोलते हैं, राम चिड़ैया। ये क्या है बच्चों? ये है पैरट। इसे इंग्लिश में पैरट बोलते हैं। और बच्चों इसे हिंदी में क्या बोलते हैं? इसे हिंदी में तोता बोलते हैं, तोता, तोता। ये क्या है बच्चों? ये है कॉक। इसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं? इसे इंग्लिश में कॉक बोलते हैं। और बच्चों इसे हिंदी में क्या बोलते हैं? इसे हिंदी में मुर्गा बोलते हैं, मुर्गा, कुकड़ू। ये क्या है बच्चों? ये है डक। इसे इंग्लिश में डक बोलते हैं। और बच्चों इसे हिंदी में क्या बोलते हैं? इसे हिंदी में बतख बोलते हैं, बतख। ये क्या है बच्चों? ये है पिजन। इसे इंग्लिश में पिजन बोलते हैं। और बच्चों इसे हिंदी में क्या बोलते हैं? इसे हिंदी में कबूतर बोलते हैं, कबूतर, कबूतर। ये क्या है बच्चों? ये है ईगल। इसे इंग्लिश में ईगल बोलते हैं। और बच्चों इसे हिंदी में क्या बोलते हैं? इसे हिंदी में चील बोलते हैं। इसे हिंदी में चील बोलते हैं, चील। ये क्या है बच्चों? ये है पीकॉक। इसे इंग्लिश में पीकॉक बोलते हैं। और बच्चों इसे हिंदी में क्या बोलते हैं? इसे हिंदी में मोर बोलते हैं, मोर। और ये क्या है बच्चों? ये है स्वान। इसे इंग्लिश में स्वान बोलते हैं। और बच्चे इसे हिंदी में क्या बोलते हैं? इसे हिंदी में हंस बोलते हैं, हंस, हंस। ये क्या है बच्चों? ये है कोयल। इसे कोयल बोलते हैं। और बच्चे इसे हिंदी में क्या बोलते हैं? इसे हिंदी में बटेर बोलते हैं, बटेर। ये क्या है बच्चों? ये है आउल। इसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं? इसे इंग्लिश में आउल बोलते हैं। और बच्चे इसे हिंदी में क्या बोलते हैं? इसे हिंदी में उल्लू बोलते हैं, उल्लू। ये क्या है बच्चों? ये है हैन। इसे इंग्लिश में हैन बोलते हैं। और बच्चे इसे हिंदी में क्या बोलते हैं? इसे हिंदी में मुर्गी बोलते हैं, कुकड़ू। ये क्या है बच्चों? ये है क्रेन। और इसे इंग्लिश में क्रेन बोलते हैं। और बच्चे इसे हिंदी में क्या बोलते हैं? इसे हिंदी में सारस बोलते हैं, सारस। ये क्या है बच्चों? ये है भल्चर। इसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं? इसे इंग्लिश में भल्चर बोलते हैं। और इसे हिंदी में क्या बोलते हैं? इसे हिंदी में गीत बोलते हैं, गीत। ये क्या है बच्चों? ये है पार्टिस। इसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं? इसे इंग्लिश में पार्टिस बोलते हैं। और इसे हिंदी में क्या बोलते हैं? तीतर बोलते हैं, तीतर। बच्चों आज बर्ड्स का नाम यहीं पर समाप्त होता है। और फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो पर। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय बच्चों, बाय बाय।